Hello everyone, myself Krishna Yadav and welcome to my channel English Buddy. I hope that you all are happy and fit at your homes. So today I shall start poem 4, Neurosis, from the book Pulse. And this poem is written by Alistair Adamson. Neurosis. First, I would like to introduce the term neurosis. It means a psychological state characterized by excessive insecurity, depression, anxiety, irrational fears and obsession. It means आपका जो दिमागी या जो कहते हैं mental state ऐसा होता है कि आपको किसी चीज़ से बहुत ज़्यादा डर लगता है, आप तनाव की सिचुएशन में होते हो या आपके जो आंतरिक भय होते हैं. अब वो किसी भी टाइप का हो सकता है. हो सकता है किसी को लिजार्ड से डर लगता हो, किसी को रेड से, किसी को घोस्ट से, किसी को स्पिरिट से. अलग अलग फियर्स होते हैं सबके. तो किसी को डार्कनेस से अंधेरा लगता है. सो ये एक न्यूरोसिस है. वो एक आपकी मानसिक अवस्था होती है जो किसी न किसी डर की वजह से होती है. एंड न्यूरोटिक मीन्स अ पर्सन सफरिंग फ्रॉम न्यूरोसिस. कि जो न्यूरोसिस से होगा, जो मानसिक अवस्था जिसकी डर की होगी, तो ऐसा इंसान जो न्यूरोसिस से सफ़र होगा उसको बोलते हैं न्यूरोटिक. And you know that we all have our own fears. हम सबके अपने अपने डर होते हैं. Some are real, some are unreal. कि कभी कुछ सच के होते हैं, कभी unreal होते हैं. Real means जैसे किसी को thief से डर लगता है, lizard से, किसी को rat से, तो वो real हुआ जिसको आप देख सकते हो. Unreal जे like ghost, spirit, जिनको आप देख ही नहीं सकते. अब पता भी नहीं है that ये real में exist करते या नहीं करते. So this is called unreal. And our irrational fears sometimes end up making us a fool in front of other. और हमारे जो unreal fears होते हैं, कभी कभी हमसे कुछ ऐसा करवा देते हैं कि हमें दूसरों के सामने fool साबित कर देते हैं, मूर्ख साबित कर देते हैं. और कभी कभी इसके जो result है वो sad या tragic भी होते हैं, जो हमें उदास कर देने वाले result भी मिल जाते हैं. कैसे? Let's watch in this poem. So let's start. First I would read the poem and then I will explain with hard word meanings. Okay, internal fears within the night, mommy daddy leave on the light, yet something doesn't feel quite right. Are there monsters under my bed? Go to sleep, it's all in your head, said the voice from under my bed. How many are under there? I weep. None, it rose. Now go to sleep. I feel some fingers on my feet. Neurotic fears is where it's at. Face your fears and lay them flat. I go to sleep with my baseball bat. Awake, I sit up in the night, sensing something on my right. I grip my bat and start the fight. Swinging into the night, my bat strikes home hard and tight. I flip a switch, light. I see a lump upon the ground, wearing slippers soft and brown. I have wagged my papa on the crown. So now I will start the explanation. Internal fears within the night. In your book, page number 65 of your book Pulse, you can see a picture that there is a girl is sleeping on the bed holding baseball bat in your hand, and there are many monsters in her room, like on the door, in the book, under her bed, on her head. बहुत सारे monsters देखने को मिलते हैं. So internal fears within the night. कि यहाँ पे जब night होती है तो जो लड़की है उसके internal fears है वो grown up हो जाते हैं. वो डरना लग जाती है. उसके internal fears किससे हैं? Monsters से. Because she was sensing that there are many monsters. But वो है या नहीं? She doesn't know. Mommy, daddy leave on the light. जब क्योंकि ऑब्वियसली द टाइम वॉज नाइट, तो अपनी मॉमी डैडी से बोलती है, रिक्वेस्ट करती है कि प्लीज़ लाइट को ऑन ही छोड़ दो. येट समथिंग डजेंट फील क्वाइट राइट, क्योंकि उसे लगता है कि उसके आसपास कुछ अच्छा नहीं हो रहा है. आर देयर मॉन्स्टर्स अंडर माई बेड? एंड नाउ शी वॉज आस्किंग टू हर्सेल्फ कि क्या मेरे बेड के नीचे मॉन्स्टर्स हैं. गो टू स्लीप, इट्स ऑल इन योर हेड, सेट द वॉइस फ्रॉम अंडर माई बेड. लेकिन तभी उसे फील होता है कि उसके बेड के नीचे से एक आवाज़ आई है कि गो टू स्लीप, इट्स ऑल इन योर हेड, कि चुपचाप सो जाओ, इससे तुम्हारे दिमाग का डर है, वहाँ पे कोई मॉन्स्टर्स नहीं है. हाउ मैनी आर अंडर देयर आई वी. अब वो धीरे धीरे रोने लग जाती है ड्यू टू द फीवर, इंटरनल फियर. अब उसे इंटरनल फियर फील होता है कि पता नहीं मेरे बेड के नीचे कितने सारे मॉन्स्टर्स हैं.
इट रोज, तभी बेड के नीचे से जो आवाज़ है वो वापस आती है, नन, कि कोई नहीं है तुम्हारे बेड के नीचे, नाउ गो टू स्लीप, आई फील सम फिंगर्स ऑन माई फीट, कि कोई नहीं है चुपचाप सो जाओ। तभी वॉइस के साथ साथ उसे उसके फीट पे कुछ फिंगर से वो फील होती है। यू कैन सी इन योर बुक ऑन दिस पिक्चर दैट सम फिंगर्स ऑन हर फीट, तो उसे कुछ फिंगर्स अपने फीट पे वो फील होती हैं। न्यूरोटिक फियर्स इज वेयर इट्स एट, कि न्यूरोटिक फियर इट मीन्स जो न्यूरोसिस से पीड़ित होते हैं, जो लोग जो न्यूरोटिक होते हैं उनके डर अपने अलग ही होते हैं, किसी के रियल किसी के अनरियल, किसी के रेशनल किसी के इरेशनल। फेस योर फियर्स एंड ले देम फ्लैट। अब उसकी इनर वॉइस, इंटरनल फियर्स से फाइट कौन करेगी, उसकी इनर वॉइस, वो अपने आप में ही कॉन्फिडेंस को जगाती है और बोलती है कि अपने डर से लड़ो, उसको फेस करो, और साथ ही साथ ले देम फ्लैट मीन्स अपने जो मॉन्स्टर्स हैं उनको मार के नीचे गिरा दो। आई गो टू स्लीप विद माई बेसबॉल बैट, क्योंकि वो किसके साथ सो जाती है, अपने बेसबॉल बैट के साथ, कि जैसे ही कोई मॉन्स्टर आएगा मैं उसे हिट कर दूंगी। अवेक आई सिट अप इन द नाइट, तभी रात होती है और मैं अचानक से उठ जाती हूँ। अवेक मीन्स उठ जाना, जग जाना, वो जग के बैठ जाती है, सेंसिंग समथिंग ऑन माई राइट, कि मेरे बेड का जो राइट साइड था वहाँ पे मुझे कुछ ना कुछ सेंस हो रहा था, कुछ ना कुछ फील हो रहा था कि कोई है जो चल रहा है, क्रॉल कर रहा है। आई ग्रिप माई बेड एंड स्टार्ट द फाइट, उसने ठान लिया दैट शी शुड बी फाइट विद हिज फियर। आई ग्रिप माई बैट एंड स्टार्ट द फाइट, वो अपने बैट को जोर से ग्रिप करती है और फाइट करना शुरू कर देती है। स्विंगिंग हाई इन टू द नाइट, और रात में जितना ऊपर उठा के वो बेसबॉल बैट से हिट कर सकती है उतनी जोर से उसको स्ट्राइक करती है। माई बैट स्ट्राइक्स होम हार्ड एंड टाइट, उसका बैट है वो किसी हार्ड और टाइट थिंग से जाके स्ट्राइक होता है, स्ट्राइक मीन्स टकराना, उससे जाके टकराता है। आई फ्लिप अ स्विच लाइट लाइट, कहती है जरूर मॉन्स्टर होगा, मार दिया। वो जाके लाइट ऑन करती है और पूरे रूम में लाइट लाइट हो जाती है। आई सी अ लंप अपॉन द ग्राउंड, वो क्या देखती है, रियल में वहाँ पे कोई था। अ लंप मीन्स ढेर होना, गुच्छा झुंड टाइप में एक छोटा सा वहाँ पड़ा होता है ग्राउंड पे। वियरिंग स्लीपर सॉफ्ट एंड ब्राउन, बट दिस वॉज अनएक्सपेक्टेबल बिकॉज मॉन्स्टर तो स्लीपर्स पहनते ही नहीं है, लेकिन उसने देखा कि जो लंप था, जो पर्सन था, जो ह्यूमन बींग ग्राउंड पे पड़ा हुआ था, उसने स्लीपर्स पहन रखी थी, वो भी सॉफ्ट और ब्राउन कलर की, भूरे कलर की। आई हैव वेक्ड माई पापा ऑन द ग्राउंड, यहाँ पे शी डिडंट स्ट्राइक ऑन द हेड ऑफ मॉन्स्टर, शी वॉज अ फादर, उन्होंने वेक्ड मीन्स होता है हिट समथिंग हार्ड, किसी इंसान को या किसी चीज़ को जोर से मारना, और क्राउन मीन्स हेड पे, तो यहाँ पे उसने किसको मारा, अपने ही फादर को, मतलब कि अपने ही फादर के सिर पे जोर से है वो मार दिया, स्ट्राइक कर दिया। तो यहाँ पे इट मीन्स इस पूरी पोम का कंक्लूजन क्या है, बिकॉज फर्स्ट पॉजिटिव थिंग दैट शी वॉज फाइटिंग विद अ फियर एंड शी डिसाइडेड टू फाइट विद दैट, उसने पहले तो वो बहुत ज़्यादा डरी थी बट उसने फिर भी डिसाइड किया कि कुछ भी हो मुझे अपने डर से लड़ना है। बस सेकेंड थिंग क्या हुई कि उसने ये नहीं देखा कि मैं किसको हिट कर रही हूँ, उसने अपने पापा को स्ट्राइक कर दिया बेसबॉल बैट से, उसके पापा है वो नीचे गिर गए, उनके सिर पे एक छोटा सा क्राउन हो गया था, हेड पे छोटा सा जो बोलता था इसको फपोला टाइप में इस तरह से हो गया था। सो व्हाट इज़ द लास्ट समरी ऑफ दिस पोम, दिस समरी दिस पोम गिव्स अ वेरी पॉजिटिव समरी दैट व्हाट इज़ योर फियर, आपका डर कुछ भी हो, इंटरनल हो, एक्सटर्नल हो, रियल हो, अनरियल हो, डजंट मैटर, जस्ट फाइट विथ दैट। आई होप दैट समटाइम्स यू विल बैक अप योर फीट, आपको डर लगेगा कि नहीं मैं शायद नहीं कर सकता, बट एवरी टाइम जस्ट ग्रो अप योर कॉन्फिडेंस एंड जस्ट से टू योर सेल्फ यस आई कैन डू दिस, एंड आई होप एंड आई ट्रस्ट यू ऑल दैट कैसा भी डर हो आप उसे ज़रूर लड़ सकते हो, बिकॉज डर के आगे जीत है। कभी कभी क्लास में भी हम देखते हैं कि दो फ्रेंड आपस में कभी कभी लड़ जाते हैं, वो क्यों, बिकॉज कभी कभी मिसअंडरस्टैंडिंग बहुत होती है, और कई बार हम लड़ने से डर जाते हैं कि नहीं यार मैं शायद इससे नहीं लड़ सकता, मैं फाइट नहीं कर सकता। कई बार लड़ देते हो अपने से ज़्यादा फैटी जो होते हैं स्ट्रॉन्ग पर्सन उनसे भी आप लड़ते हो और आप जीत जाते हो, दिस इज़ कॉल्ड रियल फियर। और कभी कभी सो एग्ज़ाम वाला डर होता है कि एग्ज़ाम आ रहे हैं, पता नहीं मेरे साथ क्या होगा, हाथ और ट्रेमलिंग करते हैं, पैर शिवर करते हैं, तो वो भी एक डर है, उससे भी जीत के देखो। और फर्स्ट टाइम कॉन्फिडेंस ही लड़ो, कॉन्फिडेंस कब आएगा, जब आप अपनी प्रिपरेशन अच्छे से करोगे, एक एग्ज़ाम विद प्रिपरेशन दे के देखना और एक विदाउट प्रिपरेशन। आई नो दैट विद प्रिपरेशन वाला एग्ज़ाम वेरी बेस्ट जाएगा, बिकॉज जब प्रिपरेशन करके एग्ज़ाम हम किसी को अपीयर होते हैं देन
I know that you will definitely win that fight. So just fight with your fears and you have to win that. Now it's up to you that what will be your decision. Okay, I hope that you all understand this poem. Still, if you have any doubt, you can text me personally. In your homework section, you will do the word meanings of this poem. Neurosis, neurotic, grip, flipper switch, lump, whacked and crumb. You will do your word meanings and you will also do comprehension part, understand and enjoy, page number 70. So the first, answer the following questions. You will write the correct options also. No need to write all three options. So the first, mommy daddy leave on the light, leaving on the light will. Yes, B option, B comforting. कि उसको comfort feel कराती है अगर light on रहती तो. Second question, go to sleep is the voice coming from. कहाँ से आई? Yes, B, father की आवाज थी वो, not monster, it was her father's voice. Third, awake, sit up in the night because I just see, sense something. उसे कुछ sense हुआ, उसने कुछ महसूस किया. And D, my bat strikes home hard and tight. The bat has hit the father. Again, उसके father के crown पे उसने जोर से बैंक किया. So, this is your poem. Now, do your homework with neat and clean handwriting. And keep safe, fit, healthy and happy. And always be happy and keep happy. Now, it's today's class. Bye-bye. Take care.